बारिश हो रही है। देखो इधर गली में पूरा पानी भर गया है। ये देखो पूरा पानी भर गया इधर तो। ये देखो पानी भर गया। देखो गली के अंदर सारा पानी भर गया है। फ्रेंड्स पूरे गली में पानी पानी भर गया है। बारिश अभी भी बाकी है। देखो मौसम हुआ है, बारिश अभी तक हो रही है।